शांत पडून राहा, तुला काही होणार नाही. हा मग ठीक आहे. माझा आत्मा तुझ्या आणि तुझा आत्मा बाहेर. ठीक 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 आहे. मज्जा. हे, हे. माझ्या आईनं मला अंगारा दिलाय. Stepping up, whole game rising. मैं भक्त पड़ा हूँ फिर भी हूँ बदनाम मैं लंकेश बाकी सब शेष मुझ में ही द्वेष सुन लो जरा पटी डाक बहन की तो रोश तो आएगा ताकत इतनी तो जोश तो आएगा लेके सीता को उड़ा मैं जाके लंका से जुड़ा मैं किसी के रोकने टोकने से पीछे ना मुड़ा मैं क्योंकि मैं तो जानता था मानता था राम भगवान है सार है ये तो विष्णु का अवतार है परवाह नहीं है मुझे दुनिया की बातों से मोक्ष मिलेगा मुझे मर के